ओके स्टूडेंट, हु विल टेल मी फैराडेज फर्स्ट लॉ ऑफ ईएमआई? फैराडे गेव टू लॉज, हु विल स्टेट फैराडेज फर्स्ट लॉ ऑफ ईएमआई एंड हु विल टेल मी द फुल फॉर्म ऑफ ईएमआई? व्हाट इज दिस ईएमआई रिटन हियर? कम ऑन, रेज योर हैंड. दोज नो द आंसर, रेज योर हैंड. Yes, students, raise your hand. Tanya, yes. Ma'am, full form of EMI is electronic magnetic induction. Electromagnetic induction, not electronic. It is only electro. Electromagnetic induction. चलिए, अब कौन बताएगा Faraday's laws? Statement of Faraday's laws of EMI. Who will tell me? Statement of Faraday's laws of EMI. Yes, Tanya. Ma'am, whenever there is a relative motion between a coil and a magnet, then an induced EMF is produced. This phenomena is called EMF. Yes, this is called electromagnetic induction, and also this is called Faraday's first law of EMI. Whenever there is a relative motion between a coil and a magnet, an induced current is produced in. And who will tell me the second law given by Faraday? Second law given by Faraday. Kaun batayega? Again, Tanya. What about others? Yes? Ma'am, the amount of induced current is proportional to the speed of magnet. Yes, it is related to speed of the magnet. Very good. That the amount of induced current is dependent upon speed of the magnet. More is the speed with which we are moving the magnet towards our way, more is the amount of induced current produced in the coil. So more is the deflection produced in the galvanometer. Okay, then we did Fleming's which rule gives direction of induced current. Who will tell me which rule gives the direction of induced current? Yes, students. Bisham Jor, yes. Fleming's right hand rule. Fleming's right hand rule. State that. State the rule. If the direction of finger is the direction of the current and the direction of thumb is the direction in which the magnet is moving, then the direction of middle finger gives the direction of induced current. So it states that stretch first three fingers of your right hand in such a way that they are mutually perpendicular, right? This is your right hand. If thumb gives motion of the conductor given, hai na, and forefinger gives the direction of magnetic field, then central finger, middle finger will give the direction of induced current. So we will tell induced current in the end. Jo hume nikalna hai, sabse last mein batayenge. Theek hai? Chaliye. Next week you will have a test also. I will be posting the syllabus in your group and be ready for that. Okay. Okay. So Faraday's laws of EMI se related ek law hai that is called Lenz's law. Now what is Lenz's law about? It just tells about the nature of induced current. According to this law, induced current is always produced in such a direction that it opposes the cause producing it. Okay, it's very surprising to hear that, but yes, this happens. Ki induced EMF, you can say, is very selfish in nature. Ye apne hi cause ko oppose karti hai. Jis cause se ye produce hoti hai, apne hi cause ko oppose karti hai. Induced current ya induced EMF ki direction aisi hoti hai. And this was given by Lenz. So write the statement first, then I'll explain. Likhiye, induced current is always produced in such a direction
induced current is always produced in such a direction that induced current is always produced in such a direction that it opposes the cause producing it, in such a way that it opposes the cause producing it. Induced EMF is always produced in such a direction that it opposes the cause producing it. Okay? It opposes the cause producing it. अब इसको हम example लेके करते हैं. Suppose ये आपका coil था और ये था आपका magnet. ठीक है? If north pole of the magnet is approaching it, अगर north pole हम लेके आ रहे हैं तो यहाँ पे north induce हो जाएगा. Induce current will flow in such a direction that it will give the impact of north pole here. ये हमें उसी का effect देगा. North means anti-clockwise direction. So that means induced current will be flowing through the galvanometer in the anti-clockwise direction. Induced current will be flowing through the coil in the anti-clockwise direction. अब north produce हो गया, ठीक है? This north will repel this north of magnet. तो अब magnet को हम पास लेके आ रहे हैं, हमें repulsion feel हो रही है, because यहाँ पे north induce हो गया. Induced current is produced in such a direction that it opposes the approach of magnet. That was the reason of its production. तो अपने ही cause को oppose कर रही है. ये induced current की direction ऐसी है कि ये अपने ही cause को oppose कर रहे हैं. Right? So what we have to do to continue the magnet moving in the same direction, to continue the magnet moving closer to the magnet, we have to do some work. Work क्या होता है? Mechanical energy. So that mechanical energy is converted into electrical energy. So ye common question hai ki that is Lenz's law in accordance with law of conservation of energy? Yes, it is in accordance with conservation of energy. Generate nahi hoti hai yahan pe, sirf convert hoti hai. Kaun si form se convert hoti? It's not a miracle. Jo bhi mechanical work hum karte hain, mechanical energy jo spend hoti hai, that is converted into electrical energy. Is that clear? First case is clear. तो north ही produce हो जाएगा जो अपने ही cause को oppose करेगा. And if we want to move the magnet further in the same direction, we have to do some work against that repulsion. That work is converted into electrical energy. Okay? So yes, this is conservation of energy only. तो ये तो था कि जब magnet को हम pass लेके आ रहे हैं. When we are moving the magnet away. When we are moving the magnet away from the coil, अब north को हम दूर लेके जा रहे हैं. We are taking the magnet away now, right? अब यहाँ पे south induce हो जाएगा. South means induced current will flow in the clockwise direction. अब होगा क्या? हम magnet को दूर लेके जा रहे हैं, उसकी वजह से, motion की वजह से induced current produce हुआ, but ये उसी north को attract करना शुरू कर देगा. Because the magnet was going away, that is why the induced current was produced. But it will start attracting the magnet. It will oppose going away of the magnet because of which it was produced. It will oppose its own cause. ठीक है? तो अब हम अगर magnet को उधर ही away ही लेके जाना चाहते हैं, we have to do work against this attraction now. Again that work, that mechanical energy is converted into electrical energy. तो जो work हमें spend करना पड़ रहा है, वही electrical energy में convert हो रहा है. And why we have to do work in both the cases, whether we are bringing the magnet towards or we are taking the magnet away, in both the cases we have to do the work. Because induced current is opposing the cause producing. जब हम magnet को pass लेके आ रहे थे तो ये repel कर रही थी. जब हम मैग्नेट को दूर लेके जा रहे थे तो ये अट्रैक्ट कर रही थी. इन बोथ द केसेस इंड्यूस्ड करंट वाज अपोजिंग इन इट. दिस इज द मीनिंग ऑफ लेंज़स लॉ. इज दैट क्लियर? किसी का डाउट इसमें? सो लेंज़स लॉ जस्ट सेज दैट इंड्यूस्ड करंट इज ऑलवेज प्रोड्यूस्ड इन सच अ डायरेक्शन दैट इट अपोजेस द कॉज प्रोड्यूसिंग इट. राइट? सो बाय टेकिंग दीज टू एग्जाम्पल वी हैव जस्टिफाइड. तो आप ये एक्सप्लेन कर सकते हो ये दोनों एग्जाम्पल लेके. यहाँ पे करंट एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में प्रोड्यूस होगा, यहाँ
क्लॉकवाइज में मूव, और ये जो नॉर्थ का इफेक्ट आ रहा है वो अपोजिंग है नेचर में, और यहाँ पे जो साउथ का इफेक्ट आ रहा है वो भी अपोजिंग है इन नेचर. इज दैट ओके? अच्छा, मैंने आपको मैग्नेटिक फ्लक्स बताया था. हु विल टेल मी व्हाट इज मैग्नेटिक फ्लक्स? व्हाट इज मैग्नेटिक फ्लक्स? यस, कौन बताएगा व्हाट इज मैग्नेटिक फ्लक्स? एक टर्म यूज की थी हमने. हु विल टेल मी? यस बच्चे, मैग्नेटिक फ्लक्स, नंबर ऑफ मैग्नेटिक लाइंस पासिंग थ्रू सर्टेन एरिया, दैट इज कॉल्ड मैग्नेटिक फ्लक्स. ठीक है, तो जब हम मैग्नेट को क्लोजर लेके आते हैं तो लाइंस स्टार्ट एंटरिंग द कॉइल, लाइंस कॉइल के अंदर एंटर करना शुरू हो जाती है. ठीक है, तो हम कहते हैं मैग्नेटिक फ्लक्स ऑफ कॉइल इज इंक्रीजिंग चेंजिंग. तो जब भी मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होती है तो इंड्यूस करंट प्रोड्यूस हो जाता है, और जब हम मैग्नेट को दूर लेके जाते हैं तो मैग्नेटिक लाइंस कम आउट ऑफ द कॉइल, मैग्नेटिक फ्लक्स ऑफ द कॉइल डिक्रीजेस नाउ, एंड नाउ अगेन इट इज चेंजिंग, एंड अगेन इंड्यूस्ड ईएमएफ इज प्रोड्यूस्ड, इंड्यूस्ड करंट इज प्रोड्यूस्ड, बट नाउ इन द ऑपोजिट डायरेक्शन. क्योंकि पहले मैग्नेटिक फ्लक्स इंक्रीज हो रही थी, नाउ मैग्नेटिक फ्लक्स इज डिक्रीजिंग. तो पहले जो इंड्यूस करंट प्रोड्यूस हो रहा था वो एक डायरेक्शन में था, अब जो इंड्यूस करंट प्रोड्यूस होगा इट विल बी इन द अदर डायरेक्शन. ठीक है, यस दक्ष. इसका एसआई यूनिट क्या है? किसका? मैग्नेटिक फ्लक्स का. मैग्नेटिक फ्लक्स का वो बच्चे आपके सिलेबस में नहीं है, बट वेबर होता है, वेबर. ठीक है, अभी आप जस्ट मैग्नेटिक फ्लक्स करिए, उसके यूनिट तक मत जाइए, वेबर होता है उसका एसआई यूनिट. ठीक है, अभी सिर्फ मीनिंग समझिए कि बुक्स में मैग्नेटिक फ्लक्स लिखा होगा उसका मीनिंग क्या है. Its meaning is number of magnetic lines. So when we are bringing the magnet closer, lines का number coil में बढ़ जाएगा, lines उसमें enter करना शुरू हो जाएंगे, और change होने की वजह से induced current produce होगा in one direction. And when we will take the magnet away, then the lines will start decreasing, magnetic flux will start decreasing, क्योंकि lines coil में से बाहर आना start हो जाएंगी. और फिर से पर चेंज तो हो रही है ना मैग्नेटिक फ्लक्स, अगेन इंड्यूस करंट विल बी प्रोड्यूस, बट नाउ इन द ऑपोजिट डायरेक्शन. मैंने आपको लास्ट टाइम सिमुलेटर शेयर किया था, तो उसमें मैग्नेटिक लाइंस क्लियरली आपको दिखाई थी कि कैसे वो एंटर कर रही हैं कॉइल में, मैग्नेटिक लाइंस बाहर जा रही हैं. तो दोनों केसेस में बस चेंज होना चाहिए, स्विच ऑन या स्विच ऑफ, दोनों में से कोई भी चीज हो तब चेंज होता है. फॉर एग्जाम्पल ट्यूबलाइट, आप स्विच ऑन करते हो, ट्यूबलाइट टेक्स सम टाइम टू ग्लो, पहले थोड़ा ऐसे ऐसे होती है फिर ग्लो करती है ना, क्योंकि ट्यूबलाइट के अंदर जो चोक होती है वो कॉइल होता है, तो उसमें से जब चेंज होता है, जब हमने स्विच ऑन किया करंट जीरो से किसी मैक्सिमम वैल्यू तक जा रहा होता है, उस टाइम पे चेंज हो रहा होता है, तो उस टाइम पे इंड्यूस करंट प्रोड्यूस होता है उसमें, जो अपोज करता है पहले कुछ टाइम के लिए. ठीक है, इसीलिए ट्यूब एकदम से ग्लो नहीं करती. एक बल्ब आप ऑन करोगे उसी टाइम ग्लो कर जाएगा, क्योंकि देर इज नो कॉइल इन द बल्ब, देर इज नो चोक इन द बल्ब, दैट्स व्हाई. और स्विच ऑन करने के कुछ देर बाद ट्यूब नॉर्मल हो जाती है, नॉर्मल ब्राइटनेस से ग्लो करती, तब कुछ फ्लिकर नहीं होता, कुछ नहीं होता, क्योंकि आफ्टर सम टाइम व्हेन द करंट हैज बिकम मैक्सिमम, करंट हैज बिकम कॉन्स्टेंट, अब करंट चेंज नहीं हो रहा है, तो इंड्यूस करंट प्रोड्यूस नहीं होगा. अब इंड्यूस करंट सिर्फ तभी प्रोड्यूस होता है व्हेन करंट इंक्रीजेस और डिक्रीजेस, जब चेंज होता है. वो चेंज कब होता है? सिर्फ टू टाइम्स पे होता है, स्विच ऑन या स्विच ऑफ के टाइम. अनदर एग्जांपल, आप अगर गीजर का स्विच ऑन करते हो या स्विच ऑफ करते हो, उस टाइम पे आपको स्पार्क दिखती है, जो प्लग के गैप्स होते हैं ना, स्विच के गैप्स के आसपास आपको कुछ स्पार्क दिखती है एकदम से, वैसे नहीं दिखती, सिर्फ स्विच ऑन या ऑफ करने के टाइम दिखती, क्योंकि उसी टाइम पे चेंज हो रहा होता है एंड लार्ज अमाउंट ऑफ इंड्यूस करंट इज बीइंग प्रोड्यूस्ड देयर, तो उसकी वजह से वो गैप में स्पार्क आ जाती, एयर आयोनाइज हो जाती, इतना चार्ज फ्लो करता है उस टाइम पे, इतना हैवी करंट फ्लो करता है, इट आयोनाइजेस द एयर इन द गैप, तो कुछ चार्ज उसमें लीक कर जाता है एंड वी सी द स्पार्क. इज दैट क्लियर? और कई बार हम गीजर ऑन करते हैं,
बल्ब डिम हो जाता है, देखते हो ना आप, वो भी इंड्यूस करंट की वजह से होता है, दैट इज ऑल्सो बिकॉज ऑफ इंड्यूस ईएमएफ, एंड इट हैपन्स ओनली एट द टाइम ऑफ स्विच ऑन एंड स्विच ऑफ, थोड़ी देर बाद कुछ नहीं होता. इज दैट ओके नाउ? अब इस कॉन्सेप्ट में आपको कोई डाउट है तो पूछ लो. एंड दिस ईएमआई इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन ऑल्सो फॉर्म्स, आई टोल्ड यू, द प्रिंसिपल ऑफ इलेक्ट्रिक डायनमो और इलेक्ट्रिक जनरेटर, ये उसका भी प्रिंसिपल है. ठीक है, बट जनरेटर इज नो मोर इन आर वर्किंग मींस इन आर सिलेबस, सो वी वॉन्ट बी डूइंग दिस. तो मोटर हमारे सिलेबस में है, वो हमने कर ली है. अब एक फिनोमिनन हमारा रह गया, म्यूचुअल इंडक्शन. म्यूचुअल इंडक्शन बताया था आई थिंक मैंने लास्ट टाइम. हु विल टेल मी व्हाट इज म्यूचुअल इंडक्शन? इट इज अबाउट टू कॉइल्स, हम करंट एक में चेंज कर रहे हैं, इंड्यूस करंट दूसरे में प्रोड्यूस हो रहा है. एंड आई शोड यू टेस्ला कॉइल ऑल्सो इन द वीडियो. तो वो जो टेस्ला कॉइल है, मिनी टेस्ला कॉइल, दैट वॉज ऑल्सो एन एग्जाम्पल ऑफ म्यूचुअल इंडक्शन. ठीक है, सो आवर सिलेबस इज ओवर नाउ, वी विल नाउ डिस्कस द एक्सरसाइज. ठीक है, ओके, सो सी फर्स्ट क्वेश्चन ऑफ द एक्सरसाइज. विच ऑफ द फॉलोइंग करेक्टली डिस्क्राइब्स द मैग्नेटिक फील्ड नियर अ लॉन्ग स्ट्रेट वायर? द ऑप्शंस आर इन फ्रंट ऑफ यू. कौन बताएगा? लॉन्ग स्ट्रेट वायर, मैक्सवेल्स राइट हैंड थंब रूल अप्लाई करते हैं ना हम, तो कौन सा उसका मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स का पैटर्न कैसा होता है? ए पार्ट स्ट्रेट लाइन्स परपेंडिकुलर टू द वायर, बी पार्ट पैरेलल टू द वायर, रेडियल लाइन्स ओरिजिनेटिंग फ्रॉम द वायर, कंसेंट्रिक सर्कल सेंटर्ड ऑन द वायर. यस, हु विल टेल यू क्या आएगा इसका आंसर? यस, मैग्नेटिक फील्ड नियर अ लॉन्ग स्ट्रेट वायर. यस प्रिंसी, प्रिंसी हाँ बताओ. मैम डी ऑप्शन. यस इट्स डी ऑप्शन, कंसेंट्रिक सर्कल सेंटर ऑन द वायर. ये मैग्नेटिक, ये हम मैक्सवेल्स राइट हैंड थंब रूल लगाते हैं और ये कर्लिंग ऑफ द फिंगर्स गिव्स द डायरेक्शन ऑफ कंसेंट्रिक सर्कल्स में जो मैग्नेटिक फील्ड है. सो इट इज डी पार्ट. सेकेंड है फिनोमिनन ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन इज ईएमआई इज. कौन बताएगा विच ऑप्शन इज करेक्ट? यू कैन सी द ऑप्शंस इन फ्रंट ऑफ यू. विच वन इज करेक्ट? यस रेज हैंड. विच ऑप्शन इज करेक्ट स्टूडेंट्स? अरे बताओ, अभी अभी तो हमने इसको रिवाइज किया है. यस तान्या. मैम सी ऑप्शन, प्रोड्यूसिंग इंड्यूस्ड करंट इन अ कॉइल. यस, प्रोड्यूसिंग इंड्यूस्ड करंट इन अ कॉइल ड्यू टू रिलेटिव मोशन बिटवीन अ मैग्नेट एंड द कॉइल. ठीक है, ये देखो आपके सामने. सो सी इज करेक्ट. थर्ड, the device used for producing electric current is called a generator. Fourth question, leave it kyunki generator is not in our syllabus. Fifth question, short circuit bhi hamare syllabus mein nahi hai. Waise at the time of short circuit current in the circuit increases heavily, ye answer aayega aapka. Theek hai, it increases heavily. After that sixth question, true or false, an electric motor converts mechanical energy into electrical energy. Is it true or false? कौन बताएगा? मोटर तो डिटेल में की है ना हमने. यस अक्षम ग्रोवर. मैम फॉल्स है, उल्टा होता है. हाँ इसको करेक्ट करो. करेक्ट इट. इट कन्वर्ट्स इलेक्ट्रिकल एनर्जी इनटू मैकेनिकल एनर्जी. यस वेरी गुड. इलेक्ट्रिकल इनटू मैकेनिकल, वी स्विच इट ऑन and mechanical and it starts rotating, coil starts rotating. B, an electric generator works on the principle of EMI. ये correct है, true है, but leave it. C, field at the center of a long circular coil carrying current will be parallel straight lines. Is it true or false? Yes, is it true or false? एक circular coil है, उसके center में
मैग्नेटिक फील्ड की शेप क्या होगी, पैरेलल स्ट्रेट लाइंस होगी कि नहीं होगी? तान्या इज गिविंग ऑल द आंसर्स. यस तान्या. मैम ट्रू. इट इज ट्रू. यस. कौन सा है ये? आपको याद होगा हमने ऐसे सर्कुलर कॉइल बनाया था और इस तरह से दोनों साइड पे सर्कुलर पैटर्न्स हैं जो सेंटर में जाके स्ट्रेट हो जाते हैं, सीधे हो जाते हैं, तो बिल्कुल पैरेलल स्ट्रेट लाइन. डी हमारे सिलेबस में नहीं है बट फॉर योर काइंड इंफॉर्मेशन, अ वायर विद अ ग्रेट ग्रीन इंसुलेशन इज यूजुअली लाइव वायर ऑफ इलेक्ट्रिक सप्लाई इज फॉल्स, क्योंकि लाइव वायर रेड कलर की होती है और जो ग्रीन वायर होती है वो अर्थ वायर होती है. सेवेंथ, लिस्ट टू मेथड्स ऑफ प्रोड्यूसिंग मैग्नेटिक फील्ड्स. टू मेथड्स ऑफ प्रोड्यूसिंग मैग्नेटिक फील्ड, एक तो इलेक्ट्रोमैग्नेट आप बता सकते हो कि बाय पासिंग करंट थ्रू अ कॉपर वायर वाउंड ओवर एन आयरन कोर. तो आयरन गेट्स मैग्नेटाइज्ड एंड इट स्टार्ट्स बिहेविंग लाइक अ मैग्नेट, इट्स मैग्नेटिक फील्ड इज प्रोड्यूस्ड अराउंड इट. सेकेंड आप दे सकते हो ओरस्टेड एक्सपेरिमेंट के बारे में. सो व्हेन यू पास करंट थ्रू अ वायर इट हैज मैग्नेटिक फील्ड अराउंड इट. दो हो गए. थर्ड आप ये दे सकते हो, यू हैव एन आयरन नीडल, यू रब इट 5-6 टाइम्स विद अ मैग्नेट, इट ऑल्सो एक्वायर्स स्मॉल मैग्नेटिक इफेक्ट. तो उसमें भी थोड़ा सा मैग्नेटिज्म आ जाएगा, राइट? एक और मेथड आप दे सकते हो ऑफ मैग्नेटाइजिंग अ सब्सटेंस, you take an iron bar and bury it under the earth in north south direction of earth. aapko iske isko earth ki north south direction mein bury karna hai, only then after some time, after some months, it will be converted into a magnet, it will start having magnetic effect, magnetic properties aa jayengi uske andar. theek hai. see question number 8 now. how does a solenoid behave like a magnet? Can you determine north and south poles of current carrying solenoid with the help of a bar magnet? Solenoid kaise behave karta hai magnet ki tarah when we pass current through it? Uska aapne magnetic field pattern bana dena hai, bilkul bar magnet ki tarah, we have already drawn it. And how can you determine the poles? By bringing close to it a magnetic compass needle, you can find the poles. Waise bhi jo terminal, जो एंड जो है सोलिनॉइड का, वो पॉजिटिव टर्मिनल के साथ कनेक्टेड होता है, वो साउथ पोल बिहेव करता है एंड द अदर एंड बिहेव्स लाइक अ नॉर्थ पोल, आप वैसे भी बता सकते हो. ठीक है. नाइन्थ, व्हेन इज द फोर्स एक्सपीरियंस्ड बाय करंट कैरिंग कंडक्टर प्लेस्ड इन अ मैग्नेटिक फील्ड लार्जेस्ट? कौन बताएगा ये? करंट कैरिंग कंडक्टर का मैग्नेटिक लॉरेंस फोर्स का फॉर्मूला होता है बिल साइन थीटा. So they are asking, when is this force largest? When is this force maximum? Yes, Saksham. When theta is 90 degree. Yes, when theta is 90 degree, sine 90 is 1. So F is equal to bill, which is maximum. Okay, F is equal to bill sine 90 degree. Sine 90 is 1. So F is equal to bill, which is maximum. Let us do question number 10 now. It is based on Fleming's left-hand rule. Isme left-hand rule apply hoga humara. Theek hai? Chaliye. Imagine that you are sitting in a chamber with your back to one wall. Ab ye board suppose meri back pe hai. Aap bhi apni wall imagine kar lete hain. An electron beam moving horizontally from back wall towards the front wall. Electron idhar piche se aage ja raha hai. To iska matlab current opposite hoga. करंट की डायरेक्शन पॉजिटिव चार्जेस का फ्लो होता है, इलेक्ट्रॉन नेगेटिवली चार्ज है. ठीक है, तो करंट मतलब इस साइड पे हो गया. इज डिफ्लेक्टेड बाय अ स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड टू योर राइट. अब ये जो इलेक्ट्रॉन बीम है राइट की तरफ डिफ्लेक्ट हो रहा है. ठीक है, कौन सा रूल लगाएंगे? लेफ्ट हैंड रूल. तो सबसे पहले ये मिडल फिंगर है ना आपकी, इसको आप करंट की डायरेक्शन में कर लो, हॉरिजॉन्टल सीधी कर लो, जैसे मैंने की ऐसे कर लो. ये फ्रंट से बैक की तरफ होनी चाहिए, गिविंग द डायरेक्शन ऑफ करंट. अब डिफ्लेक्टेड टू योर राइट, कौन देता है फोर्स की डायरेक्शन? थंब. तो ये जो थंब है आपका राइट की तरफ होना चाहिए, आप उसी हैंड को ऐसे घुमा दो. ये अभी भी फिंगर हॉरिजॉन्टल है पीछे की तरफ और थंब को राइट की तरफ कर लो. दे आर आस्किंग व्हाट इज द डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड. फोर फिंगर किधर है? आप देख सकते हो इट इज इन द डाउनवर्ड डायरेक्शन. So the direction of magnetic field is
डाउनवर्ड्स. अप्लाई करिए रूल सभी, ये देखिए ऐसे रूल अप्लाई करिए अपने आप. करंट ऐसे होना चाहिए, थोड़ा सा मुश्किल होगा आपको बैठने में, और राइट साइड पे थंब होगा एंड यू विल सी द डायरेक्शन ऑफ फोर फिंगर दैट इज गिविंग मैग्नेटिक फील्ड इज डाउनवर्ड्स. सो आंसर इज डाउनवर्ड्स. किसको नहीं पता चला पूछ सकते हो. इफ इट इज नॉट क्लियर टू यू, यू कैन आस्क. यस प्रिंसी. मैम क्वेश्चन के साथ एक बार दोबारा समझा दो. हाँ ये देखो, आप बैठे हो ठीक है, आपके पीछे कोई वॉल होगी, जैसे मेरे पीछे ब्लैक बोर्ड है. सो यू आर सिटिंग इन अ चैम्बर विद योर बैक टूवर्ड्स वन वॉल, ये वॉल. एन इलेक्ट्रॉन बीम कम्स फ्रॉम बैक वॉल टू फ्रंट वॉल, आपके पीछे से आगे की तरफ जा रहा है इलेक्ट्रॉन बीम, तो इसका मतलब करंट ऑपोजिट हुआ. तो अपना लेफ्ट हैंड फर्स्ट थ्री फिंगर स्ट्रेच करिए. आपकी करंट की डायरेक्शन कौन देता है, ये सेंट्रल फिंगर. तो इसको मैंने ऐसे कर लिया, बैक वॉल की तरफ कर लिया. आई एम नॉट बॉदरिंग अबाउट थंब और फोर फिंगर राइट नाउ, मैंने बस तीनों को स्ट्रेच किया हुआ है. अब मैंने इसको पहले हॉरिजॉन्टल कर लिया, मिडल फिंगर को हॉरिजॉन्टल कर लिया. अब वो कह रहे हैं इज डिफ्लेक्टेड टू योर राइट, अब फोर्स राइट की तरफ है. फोर्स कौन देता है, थंब. तो बस ऐसे ही आप अपना थंब राइट की तरफ कर लो अपना, ये मिडल फिंगर अभी भी सीधी पीछे होनी चाहिए. ऐसे अपने हैंड को घुमा दो, मिडल फिंगर वही पीछे रहनी चाहिए आगे से, फ्रंट से बैक की तरफ, एंड थंब शुड बी टुवर्ड्स राइट. तो अब आप देखो आपकी फोर फिंगर किस साइड पे, फोर फिंगर इज डाउनवर्ड्स. सो दैट मीन्स द डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड इज डाउनवर्ड्स, ऐसे ये देखिए. ठीक है, इज दैट क्लियर प्रिंसी. ओके, डोंट फॉरगेट टू टेक अ स्क्रीनशॉट, राइट. सो आई एम शेयरिंग द नेक्स्ट क्वेश्चन. चलिए टेंथ हो गया, इलेवेंथ आपने ऑलरेडी किया हुआ है. ड्रॉ लेबल डायग्राम ऑफ मोटर, एक्सप्लेन प्रिंसिपल एंड वर्किंग फंक्शन ऑफ स्प्लिट रिंग इन इलेक्ट्रिक मोटर, ये आपने डिटेल में क्वेश्चन ऑलरेडी किया हुआ है. ट्वेल्थ, नेम सम डिवाइसेस इन विच इलेक्ट्रिक मोटर्स आर यूज्ड. मोटर कहाँ कहाँ यूज होती है, कंप्यूटर पार्ट्स में यूज होती है मोटर, आप देखते हो छोटा सा फैन लगा हुआ है ठीक है सीपीयू में, और कहाँ पे यूज होती है, लाउड स्पीकर्स में, मिक्सर्स में, ग्राइंडर्स में, फैन में, वॉशिंग मशीन में, जहां पे भी रोटेशनल इफेक्ट होता है वहां तो लिख ही लो ना मोटर यूज होती है ठीक है, इन इलेक्ट्रिक फैन, वॉशिंग मशीन, मिक्सर्स, ग्राइंडर्स ठीक है, लाउड स्पीकर्स, कंप्यूटर्स, टीवीज, इन सबके अंदर मोटर यूज होती है ठीक है. गैराजेस, गैराजेस में उसको अनवाइंड करने के लिए शटर को, वहां पे भी मोटर यूज होती है. ओके, 13th, अ कॉइल ऑफ इंसुलेटेड कॉपर वायर इज कनेक्टेड टू गैल्वेनोमीटर, ये पीछे बना हुआ है डायग्राम. व्हाट विल हैपन इफ अ बार मैग्नेट इज पुश्ड इनटू द कॉइल. अब हमने बहुत डिटेल में कर लिया फैराडेज एक्सपेरिमेंट, यू पीपल विल टेल मी क्या होगा. व्हाट विल हैपन इफ बार मैग्नेट इज पुश्ड इनटू द कॉइल, इट इज ब्रॉट टुवर्ड्स द कॉइल, कौन बताएगा. यस स्टूडेंट्स, हु विल टेल मी. Yes, Tanya. Deflection in the galvanometer. Yes, there will be some deflection in the galvanometer because induced current is produced. Second, have withdrawn from inside the coil. Now what will happen? अब हम मैग्नेट को दूर लेके जा रहे हैं. Yes, Bisham Jot, आप बताओ. Deflection in galvanometer, but in the other direction. Yes, deflection will reverse. ठीक है, deflection will be in the opposite direction because the magnetic flux is now changing. It is decreasing. पहले increase हो रही थी, अब decrease हो रही. Third, held stationary inside the coil. अब हम change नहीं कर रहे हैं,
कॉयल के अंदर बस मैग्नेट को रख दिया है, अब कोई चेंज नहीं हो रहा. नाउ व्हाट विल हैपन? यस तान्या. मैम नो चेंज इन द गैल्वेनोमीटर. यस नो डिफ्लेक्शन इन गैल्वेनोमीटर नाउ बिकॉज़ इन दिस केस करंट विल नॉट बी प्रोड्यूस्ड. ठीक है. 14th. टू सर्कुलर कॉइल्स ए एंड बी आर प्लेस्ड क्लोज टू ईच अदर. इफ करंट इन कॉइल ए इज चेंज्ड, विल सम करंट बी इंड्यूस्ड इन कॉइल बी? गिव रीजन. बताइए क्या कोई करंट इंड्यूस होगा कॉइल बी में कि नहीं होगा? यस, हु विल टेल? नो आइडिया? यस, वेटिंग फॉर योर आंसर्स. तान्या. मैम होगा शायद. कौन सा फिनोमिनन हो रहा है यहाँ पे? इंड्यूस्ड करंट की वजह से वो होगा क्योंकि वो फिनोमिनन कौन सा है यहाँ पे? यस सक्षम, आप बताओ. म्यूचुअल इंडक्शन. म्यूचुअल इंडक्शन हो रही है यहाँ पे. करंट इज चेंजिंग थ्रू कॉइल ए एंड इंड्यूस करंट इज बीइंग प्रोड्यूस्ड थ्रू कॉइल बी. दैट्स व्हाई दिस इज हैपनिंग. ठीक है, क्लियर है ये?